अरे जब आप अपनी उंगली मोड़ते हो और क्रैकी की आवाज आती है ना, वो सिर्फ आवाज नहीं होती। और एक बार उंगली मोड़ने के बाद 15 से 20 मिनट तक फिर आवाज क्यों नहीं आती? हमारी हर उंगली के अंदर छोटे छोटे जोड़ों जॉइंट्स होते हैं और इन जॉइंट्स के बीच होता है एक खास जेल जैसा तरल, जिसे कहते हैं सिनोवियल फ्लूइड। ये फ्लूइड एक तरह का लुब्रिकेंट स्निग्ध पदार्थ है जिससे हमारी उंगलियां आसानी से और स्मूथली मूव कर सके। जब हम अपनी उंगली मोड़ते हैं तो जॉइंट्स के बीच का स्पेस थोड़ा फैल जाता है। इस फैलाव की वजह से प्रेशर कम हो जाता है और सिनोवियल फ्लूइड में जो गैसें होती हैं, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, वो मिलकर छोटे छोटे बुलबुले बना लेती हैं। और जैसे ही आप अपनी उंगली मोड़ते हो, ये बुलबुले अचानक फट जाते हैं और तभी हमें वो प्यॉप की आवाज सुनाई देती है। इन बुलबुलों को फिर से बनने में लगभग 15 से 20 मिनट का समय लगता है, इसलिए तुरंत फिर से उंगली मोड़ने पर कोई आवाज नहीं आती।